हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नाज एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। फ्रेंड्स, आज हम एक ऐसे प्रॉब्लम के बारे में बात करने वाले हैं जो प्रॉब्लम होती है आपके साथ, पर आपकी इस प्रॉब्लम से भी ज़्यादा परेशान होते हैं आपके घर वाले, आपके साथ वाले। फ्रेंड्स, हम बात कर रहे हैं खर्राटों की। खर्राटे होते तो हैं आपको, आपके साथ ये प्रॉब्लम है, लेकिन परेशानी आपके घर वालों को झेलनी पड़ती है। आपको कई बार इसके लिए एम्बैरेस भी होना पड़ता है। इंडिया में करीब 45% मेन एंड 30% वुमेन जो है खर्राटों की प्रॉब्लम से परेशान रहते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं बताने वाली हूँ कि आपको खर्राटों से परमानेंट छुटकारा कैसे मिलेगा। लेकिन इससे पहले कि मैं अपना वीडियो स्टार्ट करूँ, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, मेरे वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। रोजाना सोने से पहले 1 गिलास दूध में 1 चम्मच हल्दी और 1 चम्मच शहद मिलाकर पिया करें। हल्दी में बहुत ही स्ट्रॉन्ग नेचुरल एंटीबायोटिक और एंटीसेप्टिक एजेंट होता है। हनी में भी कई सारे औषधीय गुण पाए जाते हैं। इसको रोजाना पीने से खर्राटे की प्रॉब्लम से छुटकारा मिल जाता है। देखा जाए तो खर्राटे की प्रॉब्लम जो है बहुत नॉर्मल सी प्रॉब्लम है, जो आपके गले, सांस की नली जो होती है उसमें किसी तरह का ब्लॉकेज, सूजन होने की वजह से होती है। आपको कई बार आपको बलगम होता है, उसकी वजह से भी खर्राटे होते हैं। लेकिन अगर ये प्रॉब्लम हद से ज़्यादा पड़ जाए तो इसके साथ ही आपको और कई सारी प्रॉब्लम हो सकती है। लहसुन को सरसों के तेल में पका लें और इस तेल से गले और छाती को मालिश करें। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपकी बलगम और सांस लेने में आने वाली रुकावट दूर हो जाएगी, जिससे खर्राटे नहीं आएंगे। सोने से पहले रोजाना 1 गिलास गर्म पानी जरूर पिया करें। इससे सांस की नली खुल जाती है और खर्राटे नहीं आते हैं। सुबह और शाम 1 गिलास गर्म पानी में 1 चम्मच नमक मिलाकर इससे गरारे करें। इससे आपकी गले की जो भी प्रॉब्लम्स है वो ठीक हो जाएंगी। गले में सूजन है तो वो कम हो जाएगा, जिससे आपको सांस लेने में परेशानी नहीं होगी और आपको खर्राटे नहीं आएंगे। फ्रेंड्स, इन सारी चीज़ों के अलावा आपको अपनी लाइफस्टाइल में भी थोड़ी चेंज की ज़रूरत है। अगर आप एक ही पोजीशन में सोते हैं तो आप कोशिश करें कि पोजीशन चेंज करके सोएं, करवट लेकर सोएं। इसके अलावा अगर आपका वेट बहुत ज़्यादा है तो कोशिश करें थोड़ा सा वेट लॉस करने की, थोड़ा एक्सरसाइज करें और हेल्दी डाइट फॉलो करें। सो फ्रेंड्स, ये जो रेमेडीज़ मैंने आपके साथ शेयर की है, आपको रोज़ यूज़ करना है। जो भी आपको रेमेडी इजी लगे आप वो यूज़ कर सकते हैं और 10 to 15 डेज़ के अंदर ही इसका रिजल्ट आपको दिखने लगेगा। सो फ्रेंड्स, ये था मेरा आज का वीडियो। आई होप कि आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। अगर हेल्पफुल रहे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, मेरे वीडियो को लाइक करिए और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन, बाय बाय।